नमस्कार, द न्यूज देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। जैसा कि आप सबको ज्ञात है कि हाल ही में अमेरिका ने भारत पर धार्मिक भेदभाव का आरोप लगाया था। दरअसल अमेरिका के विदेश विभाग ने साल 2023 के लिए यानी कि पिछले साल के लिए धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट जारी की। अमेरिका ने अपने यहां पर जो नस्ल भेद होता है उसकी तरफ निगाहें नहीं है, अमेरिका की अपनी तरफ जो इतना क्राइम होता है उसकी तरफ निगाहें नहीं है, लेकिन दुनिया के लिए जो है धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट वो जारी कर रहे हैं। और इस रिपोर्ट में भारतीय अल्पसंख्यकों के खिलाफ जो है उन्होंने होने वाली हिंसा का जिक्र भी किया था। लेकिन अब भारत में जो अल्पसंख्यक रहते हैं और बाकी जो उनके धर्मगुरु कह लीजिए या फिर कई सारी जो संस्थाएं बनी हैं उनके जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने अमेरिकी रिपोर्ट को जो है सिरे से खारिज किया है और जबरदस्त जो है पलटवार किया है अमेरिका पर। आइए आपको एक एक करके बताएंगे अलग अलग जो यहां पर संस्थाओं से जुड़े पदाधिकारी हैं उनकी तरफ से क्या किया कहा गया है। सबसे पहले अगर बात की जाए यहां पर तो चिश्ती जो फाउंडेशन है, चिश्ती फाउंडेशन के अध्यक्ष हैं हाजी सईद सलमान चिश्ती। उन्होंने 27 जून को भारत पर अमेरिकी विदेश विभाग की जो 2023 धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट आई उस पर बात की और कहा कि यहां पर जो है सभी समुदायों को जो है एक साथ शांतिपूर्ण जो है प्रगति की भूमि है भारत। और आज हम दुनिया भर में देखते हैं तो विविधता में एकता का सबसे दुर्लभ उदाहरण जो भारत में देखने को मिलता है वो असाधारण है। तो यहां पर ये देखिए जबरदस्त जो है पलटवार किया गया है, जबरदस्त जवाब दिया गया है यहां पर अमेरिका को और ये जवाब दिया गया चिश्ती फाउंडेशन के अध्यक्ष हाजी सईद सलमान चिश्ती। आइए सुनिए बाइट में उन्होंने आगे क्या क्या कहा है। इंडिया इज द लैंड ऑफ ब्लिसफुल कोएग्जिस्टेंस, पीसफुल प्रोग्रेस ऑफ ऑल कम्युनिटीज टुगेदर। एंड टुडे व्हेन वी लुक एट Around the world, one of the rarest example of unity in diversity, which is seen in India, is exceptional. As a Gaddi Nashin of Dargah Ajmer Sharif, having represented Ajmer Sharif and India in over 100 countries, it has been an honor to serve our nation. And when we talk about the policies and when we talk about the Constitution, the Article 25 to 28, it gives us the religious freedom and the protection of all the minorities, irrespective of their faith, language, region, where they come from. I think this is a great inclusive understanding that India has always stood for. When we talk about the government policies of inclusivity, when we talk about the Prime Minister Housing Scheme, Pradhan Mantri Awas Yojana, which is open for all Indian citizens, 1.4 billion Indian citizens are beneficial, are open to receive these policies, whether it is healthcare, Ayushman Bharat, or the housing for all, or even the public distribution system. It is inclusive for all and it never makes any discrimination whether you are a Hindu, Muslim, Christian, or a Sikh. As an Indian, we have this protection from the Constitution of India right from the independence till today, and no one can take that away. I think that is something that is needs to be cherished and amplified on all levels. As an Indian, proud Muslim, I am happy to serve our nation and represent Ajmer Sharif and India in global platforms, talk about interfaith dialogues, peace initiatives, as India has always stood for those dialogues. And as an Indian, we feel proud to serve our nation in the best of manners. As Ajmer Sharif Dargah, as every year we receive a million seekers from all faith, all languages, all regions from India coming together in Ajmer Sharif. Likewise, during the many annual Urs celebration at the Sufi Shrine across, from Kashmir to Kanyakumari, from Rajasthan to Bengal, to Gujarat, to Andhra, to all the different states of India, we have numerous Sufi shrines, and each year when we have the annual Urs celebration, people and seekers from all faith, Hindu, Muslim, Christians, Sikhs, they come together to celebrate this diversity, to celebrate the spiritual significance of these shrines. Recently, the French President Emmanuel Macron, His Excellency, visited the Nizamuddin Awliya Dargah in New Delhi along with our Foreign Minister Shri Jai Shankar Ji. I think this is signifies the importance of the spiritual places across India. It doesn't matter which religion they belong to, they're all part of Indian diversity. And as a nation, the government celebrate that, the responsible leadership celebrate that. And that is something that the world could actually look at India and learn so much from India about cherishing and celebrating the greatest strength of Indian nation, which is unity in diversity. Recently, we had
the Eid celebration in Dargah Ajmer Sharif, and we had many folks, many devotees and many seekers from different parts of India, as well as we have a professor from America coming here and seeing this huge and numerous unity in diversity, which is so omnipresent at every step. This is what we stand for, and this is what Ajmer Dargah Sharif have been serving from last 800 years. I think this is something very incredible that the world can look up to India and learn. And this is also an important understanding where we as Indian denounce any stereotype of our nation, any perception versus the reality. The ground reality of India is very different from the perception that often a section of Western media try to create. We invite all the responsible leadership of around the world to come and experience this huge diversity in India, especially when any head of the states visit India. We also extend our invitation for them to visit Ajmer Sharif or the Sufi Shrine, where they can really see the amalgamation and the unity and diversity of different faith people coming, celebrating spirituality together. I think this is the message that as an Indian we need to give to all our fellow Indians as well as around the world. वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो केंद्रीय सिंह सभा लखनऊ के जो अध्यक्ष हैं निर्मल सिंह, क्योंकि वो भी अल्पसंख्यक में आते हैं, सिख समुदाय से आते हैं, उन्होंने भी जो है इस रिपोर्ट पर जो है अमेरिका को जबरदस्त जो है हिदायत दी है, जबरदस्त पलटवार किया है और कहा है कि आज अमेरिका से जो रिपोर्ट आई है उसकी मैं पूरी तरह से निंदा करता हूं और इस पर अफसोस जताता हूं, क्योंकि पिछले 10-12 सालों से जो है देश में सौहार्द का माहौल है वो पहले कभी भी नहीं रहा है। तो देखिए, ये जबरदस्त पलटवार किया गया है कि भारत में जो 10-12 सालों से सौहार्द का माहौल है पहले कभी भी ऐसा नहीं रहा है, और अमेरिका की इस रिपोर्ट की जो है निंदा की है यहां पर केंद्रीय सिंह सभा लखनऊ के जो अध्यक्ष हैं निर्मल सिंह, उनकी तरफ से। आइए सुनिए क्या कहा आगे निर्मल सिंह ने। आज ये जो रिपोर्ट आई है अमेरिका से, मैं इसका पूरी तरीके से इसकी निंदा करता हूँ, खेद प्रकट करता हूँ इस बात पर, क्योंकि इस समय जो सौहार्द का माहौल पिछले 10-12 साल से देश के अंदर है, ऐसा पहले देश में कभी नहीं रहा है। और इस समय ऐसी बात आना कि हम धार्मिक हों, हमारे लिए प्रॉब्लम है। मैं ये देख रहा हूँ कि पिछले 10 साल में जैसे हमारी बहुत पुरानी डिमांड थी कि साहिबजादा दिवस की घोषणा की जाए, कि देश के लिए बलिदान, गुरु गोविंद सिंह जी के छोटे छोटे 4 बच्चों ने, साहिबजादों ने देश के लिए बलिदान किया, तो उसके ऊपर दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए। तो वो इन पिछले 3-4 सालों के अंदर वर्तमान सरकार ने इसकी घोषणा की। जो बड़े कार्यक्रम हुए, गुरु गोविंद सिंह जी से उनका जो जन्म 350 साल मनाया गया, और गुरु नानक देव जी का 550 साल मनाया गया, पंजाब से लेकर पूरे इंडिया भर के अंदर गुरु नानक देव जी के 550 साल के लिए इस साल जो वर्तमान सरकार ने इंतज़ाम किए वो आज से पहले कभी नहीं हुए। दूसरा जो करतारपुर कॉरिडोर था, हम 70 साल से गुरु महाराज के आगे रोज अरदास कर रहे थे कि भाई जिन्ना गुरुधामा तो पंथ ने भी छोड़ा गया, उनके खुले दर्शन दिदारे, तो वो अब जाके ये इसका श्रेय मोदी जी को मिला और करतारपुर कॉरिडोर हमारे लिए खुला और हम उसके जाके दर्शन कर पाए। मैंने पहले भी कई बार कहा है कि जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान की डिवाइडेशन हुआ, ये एक्चुअल वो डिवाइडेशन केवल सिखों का नुकसान बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पर हुआ कि हमारे सारे धार्मिक स्थान, चाहे गुरु नानक देव जी का बर्थ प्लेस हो ननकाना साहब, वो पाकिस्तान में चला गया, गुरु अर्जन देव साहब जी की शहादत लाहौर में पाकिस्तान में चला गया। 2-3 किलोमीटर नज़दीक करतारपुर कॉरिडोर अगर उस समय की सरकारें चाहती जब बंटवारे वाली, तो वो ले सकती थी, वो इंडिया में आ सकता था हमारे पास। और एक बात मैं और कहना चाहूँगा इसी से रिलेटेड, कि मुझे जब मैं ये खबर सुन रहा था तो मुझे लगा कि अगर ये बयान, ये हर साल इनका कोई ना कोई बयान आता है, अगर ये बयान इनका 80-90 वाले दशक में आया होता तो मैं आज अमेरिका के साथ खड़ा होता, क्योंकि सिखों के लिए जो सिख सबसे ज़्यादा माइनॉरिटी में है यहाँ पर भारतवर्ष के अंदर, जो 80-90 का दशक सिखों ने निकाला है, मैं समझता हूँ कि आप कल्पना कर सकते हैं कि हमारे बच्चे जब स्कूल जा रहे हैं तो उनको आतंकवादी बोला जाता था। ब्लू स्टार ऑपरेशन, जो हमारा धार्मिक स्थल सबसे बड़ा, उसको सेना भेजकर उसकी बेदबी की गई, और वहाँ अंदर जो गुरु अर्जन देव साहिब जी का गुरुपुरम बनाने संगत गई थी, हज़ारों की संख्या में महिलाओं और बच्चों की लाशें वहाँ से वापस आई। 1984 के दंगे के बाद उस समय की सरकार ने यह कहा जब कि बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, 3,000 सिख केवल दिल्ली के अंदर जेनोसाइड के अंदर मार दिए गए।
पूरे देश में एक उस समय आतंक का माहौल था, उस समय अमेरिका को जागना चाहिए था, उस समय यूएस के सेक्रेटरी को यह बोलना चाहिए था कि भारत के अंदर माइनॉरिटीज और उनके धर्म खतरे में हैं। आज जब हम उस चीज़ का आनंद ले रहे हैं और सरकार कह रही है कि हम खतरे में, मैं इसकी निंदा करता हूँ, खेद प्रकट करता हूँ इस बात पर। अमेरिका के भारत पे इस तरह की टिप्पणियाँ कर रहे हैं, मैं जानता हूँ ये टिप, मैं यूएस से यही कहना चाहूँगा, मुझे लगता है कि इसके पीछे कोई और स्ट्रेटजी है कि भारत इस समय बड़ी तेज़ी से ग्रोथ कर रहा, तो भारत की ग्रोथ को रोका कैसे जाए, तो इस तरीके के बयान आ रहे हैं कि भारत की ग्रोथ को कैसे रोका जाए। आज दुनिया भर का इन्वेस्टर केवल भारत को देख रहा, उसको नज़र आ रहा बहुत बड़ा बाजार, 140-150 करोड़ लोगों का बाजार नज़र आ रहा, तो उस बाजार को, भारतवर्ष को और आगे बढ़ने के लिए कैसे रोका जाए, उसके सापेक्ष में तो ये बयान दे सकते हैं, इसके सापेक्ष में तो ये बयान मान सकता हूँ कि उधर हो सकता है, लेकिन सौहार्द के विषय में मैं नहीं मान सकता हूँ, क्योंकि एक एक शहर में हर समुदाय के लोग हैं और हर समुदाय के लोग बड़े यहाँ इजी रह रहे हैं, कहीं छुटपुट अगर एक देश इतना बड़ा देश है, कहीं कोई घटना हो जाए, उस घटना को लेकर आप इतनी बड़ी बयानबाजी करके पूरे देश को उसमें नहीं कर सकते। वहीं अगर बात की जाए ऑल इंडिया सूफी सजादा नासीन काउंसिल के जो अध्यक्ष चेयरमैन है सैयद नसरुद्दीन चिश्ती, उनकी तरफ से भी इस मामले में जो है स्टेटमेंट सामने आई है और उन्होंने भी इस अमेरिका की धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट की जो है निंदा की है और कहा है कि ये झूठी है, इसमें झूठे फैक्ट्स जो है दिए गए हैं और कहा है कि ये मनगढ़ंत है, यानी कि फैब्रिकेटेड है और आधारहीन रिपोर्ट है, यानी कि इसमें कोई भी आधार नहीं है, आधारहीन रिपोर्ट यहाँ पर जो है पेश की गई है। और आगे कहा उन्होंने कि हम भारत में अल्पसंख्यकों पर अमेरिका स्थित रिपोर्ट को खारिज करते हैं और इसकी निंदा करते हैं, ये एक झूठी मनगढ़ंत और आधारहीन रिपोर्ट है, ऐसी रिपोर्ट भारत को बदनाम करने के लिए प्रकाशित की जा रही है, भारत में कोई भी भेदभाव नहीं है। तो ये देखिए, ये भी उनकी तरफ से जो है स्टेटमेंट सामने आई है। आज जो यूएस बेस्ड एक रिपोर्ट जारी हुई है जो रिलीजियस फ्रीडम्स के ऊपर जारी की गई है, जिसमें उन्होंने जो इंडियन रिलीजियस फ्रीडम स्पेशली फॉर द माइनॉरिटीज के लिए जो रिमार्क किया है विच इज टोटली फॉल्स एंड बेसलेस, हम उसको सीधे से रिजेक्ट करते हैं एंड बियॉन्ड द फैक्ट है वो, जबकि जो एक्चुअल ग्राउंड रिपोर्ट है, स्थिति है, वो बिल्कुल उससे डिफरेंट है। अमेरिका को कतई किसी किस्म से ये अधिकार नहीं है कि वो भारत के माइनॉरिटीज के बारे में बिना फैक्ट जाने, बिना ग्राउंड रिपोर्ट जाने इस तरीके की बेसलेस रिपोर्ट को जारी किए करे। हम इसको कंडेम करते हैं, सख्त अल्फाज में कंडेम करते हैं, बींग इंडियन मुस्लिम, रिस्पॉन्सिबल इंडियन मुस्लिम, मैं इसको कंडेम करता हूँ। दिस रिपोर्ट इज टोटली बेसलेस, फॉल्स एंड फैब्रिकेटेड। हिंदुस्तान का मुसलमान अगर आप कंपेयर करें अदर देन मुस्लिम कंट्रीज में जो मुसलमान रह रहे हैं उनसे लाख दर्जे अच्छे हालात में रह रहा है, हमें पूरी तरीके से यहाँ पर धार्मिक आज़ादी है, पूरी तरीके से रिलीजियस फ्रीडम्स हमें मिला हुआ है, हम तमाम हमारे मजहबी अरकान बखूबी बदस्तूर अंजाम दे रहे हैं, उनको कहाँ से नजर आ रही है कि यहाँ पर रिलीजियस फ्रीडम नहीं है। अगर रिलीजियस फ्रीडम नहीं होती तो क्या सड़कों पर नमाज देखने को मिलती है आपको? अगर रिलीजियस फ्रीडम नहीं होती तो यहाँ दुनिया में आप मुस्लिम कंट्री जो है आसपास के एशिया के अंदर उनमें कंपेयर कर लें मस्जिद कितनी है और हिंदुस्तान के अंदर मस्जिद कितनी है, आप कंपेयर करें, दरगाहों से कैसे मतलब मैनेजमेंट किया जा रहा है, दरगाहों का मैनेजमेंट तो हिंदुस्तान की हुकूमत के हाथ में है, दरगाहों से सबसे ज्यादा दीन निकला है, इस्लाम फैला है, दरगाहों का मैनेजमेंट देखिए आके माशाल्लाह यहाँ पर तमाम खुशहाल हैं। और मोदी गवर्नमेंट ने पिछले 10-15 साल में जितनी भी स्कीम इंट्रोड्यूस की है वो सबके लिए की गई है, विदाउट डिस्क्रिमिनेशन सबने उसका लाभ उठाया है, चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे बुद्धिस्ट हो। तो इस तरीके की जो रिपोर्टें पेश की जा रही है ये हिंदुस्तान को बदनाम करने की एक नापाक साजिश है, हम इसको कंडेम करते हैं। बींग इंडियन मुस्लिम, मैं अमेरिका को कहना चाहता हूं कि आप अपने गलेबा में जागे कि आपके यहाँ क्या हो रहा है। हिंदुस्तान में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, हम मोहब्बत अमन के साथ रहते हैं, हिंदुस्तान का मुसलमान खुशहाल जिंदगी बसर कर रहा है और तमाम अपने मजहबी अराकान, हिंदुस्तान का मुसलमान नहीं, दूसरे जो मजहब के लोग हैं वो भी तमाम अपने मजहबी जो अराकीन हैं रस्म व रिवाज उसको बदस्तूर अंजाम दे रहे हैं, इसलिए हम इसको कंडेम करते हैं, इस तरीके की रिपोर्टों को बेसलेस, फेक एंड फैब्रिकेटेड रिपोर्ट है। और वहीं आपको ये भी बता दें कि तख्त श्री पटना के जो अध्यक्ष हैं साहिब जगजोत सिंह सोही के तरफ से भी जो है एक स्टेटमेंट सामने आई है और उन्होंने भी कहा कि ये धारणा जो है गलत है और उन्होंने भी इसी ओर इशारा किया है कि मेरे हिसाब से आज अगर कोई देश सबसे सुरक्षित है तो वो भारत है, जहां पर इतने सारे धर्म मौजूद हैं और सभी धर्म सुरक्षित हैं और सभी आगे बढ़ रहे हैं, समान रूप से बढ़ रहे हैं और ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे देश की प्रधानमंत्री की नीति के कारण ही। उनका सबसे बड़ा कथन है कि भारत सबसे पहले है, केवल तभी जब सभी धर्म एक साथ काम करते हैं और एक साथ आगे बढ़ते हैं, इसलिए आज भारत के
बढ़ने का असली कारण यह है कि सभी धर्म एक साथ आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा है कि मेरे हिसाब से ये जो रिपोर्ट आई है ये टोटली एक बेसलेस रिपोर्ट है, फैब्रिकेटेड कॉन्कॉक्टेड है, इसका कोई आधार नहीं है। आज के दिन में मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा अगर कोई देश सुरक्षित है, जो इतने धर्म यहाँ पर भारत में हैं और आज सारे धर्म सिक्योर्ड हैं, सेफ हैं और आज की तारीख में सारे ग्रो कर रहे हैं, बराबर के ग्रो कर रहे हैं, वो इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारी देश की जो प्रधानमंत्री साहब की जो पॉलिसीज़ हैं उसके चलते। उनका सबसे बड़ा ये है कहना है कि वे इंडिया फर्स्ट, इंडिया फर्स्ट में सबका साथ सबका विकास, वो तभी पॉसिबल है जब सब धर्म मिल के काम करेंगे, मिल के ग्रो करेंगे। तो आज जितना भारत ग्रो कर रहा है उसकी असली वजह है कि सारे रिलीजन एक साथ मिल के ग्रो कर रहे हैं। तो ये कहना बिल्कुल सरासर गलत है कि भारत में किसी प्रकार की कोई हिंसा हो रही है। और देखा जाए तो पिछले सालों में भारत में ना तो कोई इस प्रकार की घटना हुई है, ना कोई दंगे हुए हैं और सब ठीक चल रहा है। डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी है कि जो समय पे इतना हाई टर्नआउट वोट्स हुआ है इस पर, जम्मू कश्मीर में या अन्य जहां पर रिलीजन ज़्यादा है तो सबसे ज़्यादा तो वहीं पर टर्नआउट हुआ है पोल्स का। और सबसे बड़ी बात है कि सब मिल के ग्रो कर रहे हैं हम लोग। मैं अगर सिखों की बात करूं तो सिख आज की डेट में सबसे ज़्यादा सिक्योर फील कर रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी जी के कार्यकाल में। जो उन्होंने पॉलिसीज आज वेलफेयर जो स्कीम्स आई हैं, चाहे प्रधानमंत्री, मैं रोज़गार की बात करूं, योजना उज्ज्वला योजना की बात करें, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की बात करें, प्रधानमंत्री कोई भी आवास योजना की बात करें, तो सबसे ज़्यादा बेनिफिशरीज हैं वो 35% बेनिफिशरीज हैं जो माइनॉरिटीज़ को दिया गया है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो भारत ग्रो कर रहा है, ये हमको बहुत खुशी है इस बात की। और सिखों की बात करें तो जितने काम प्रधानमंत्री जी ने सिखों के लिए किए हैं, चाहे वो करतारपुर का कॉरिडोर हो, चाहे हमारी शताब्दियां हैं, कोई भी आप बात कर लीजिए, बीरबाल दिवस है, तो वो देखिए आज आपके सामने में है। और मैं पटना साहब की बात करूँ तो पटना साहब में आज जो फुटफॉल है, जो हमारे श्रद्धालु जो आ रहे हैं, तो रिकॉर्ड तोड़ गिनती है, इतने श्रद्धालु आ रहे हैं जो पहले कभी नहीं आते थे। और अब सारे सेफ हैं, इसी करके आ रहे हैं, देश विदेश से आ रहे हैं और बड़ी खुशी से आ रहे हैं। तो ये मेरा कहना है कि भी जो भी ये जो खबर परसेप्शन, नेगेटिव परसेप्शन दिया जा रहा है वो गलत है, और इससे भारत की इमेज को धब्बा देने के लिए जो विदेशी ताकतें हैं वो पहले भी करती थी और इनके पीछे वो आज भी वही हैं। तो इसकी मैं सिरे से मैं इसकी कंडेम करता हूँ इसको। मैं नहीं नहीं, ऐसा तो कहीं ना हुआ है। मैं तो ये कहूँगा कि उनको पहले अमेरिका में देखना, यूएस में देखना चाहिए कि सबसे ज़्यादा जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है, रेशियल वायलेशन है, जो कन्वर्जन है, वो तो अमेरिका में हो रहा है, यूएस में हो रहा है, भारत में तो ऐसा कहीं नहीं हो रहा है। तो ये उनका जो परसेप्शन है ये गलत है। मैं जैसे पहले बताया कि ये फैब्रिकेटेड है, हम पूरे सारे भारतीय इसको सिरे से इसको कंडेम करते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने भी अमेरिका की इस रिपोर्ट का जो है खंडन किया है, इसको गलत मनगणंत बताया है, आधारहीन बताया है। बहरहाल क्या कहना है आपका इन सभी, इनकी भी जो है आपने यहाँ पर बात सुनी कि क्या राय है इस पूरी चर्चा से, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बने रहें द न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।